बड़ौदा में राजकीय कन्या महाविद्यालय के रानी लक्ष्मीबाई केंद्र में 24 दिवसीय आत्मरक्षा प्रशिक्षण कार्यक्रम का समापन हो गया है। नोडल प्रभारी डॉक्टर भरत मीणा ने बताया कि यह प्रशिक्षण जिला पुलिस अधीक्षक द्वारा नियुक्त महिला पुलिस कांस्टेबल पिंकी रानी एवं सियानू द्वारा दिया गया। प्रभारी डॉक्टर मीणा के अनुसार छात्राओं को शारीरिक एवं मानसिक रूप से सशक्त करने के लिए रानी लक्ष्मीबाई आत्मरक्षा प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किए गए हैं। इस अवसर पर प्रशिक्षण लेने वाली छात्रा साइना, कुमकुम कौर, संजना एवं आरती ने भी अपने अनुभव साझा किए। कार्यक्रम में प्रशिक्षक सहित संकाय सदस्य मुरारी लाल, मुकेश कुमार, रेणु शर्मा और मर्जिना खान की भी उपस्थिति रही।